पड़ोसी देश बांग्लादेश के तट पर एक चक्रवाती परिसंचरण बन गया है। मंगलवार शाम से यह परिसंचरण म्यांमार और बांग्लादेश के तटीय क्षेत्र में सक्रिय है। यह समुद्र तल से लगभग 5.8 किलोमीटर ऊंचाई तक फैला हुआ है। इसके प्रभाव से मंगलवार देर रात से राज्य के कई उपमंडलों में हल्की से मध्य वर्षा हो रही है। सबसे अधिक वर्षा सबरूम उपमंडल में दर्ज की गई है, जहां वर्षा की मात्रा 96.8 मिलीमीटर रही। बखावा क्षेत्र में 60.5 मिलीमीटर और राजधानी के डीएम कार्यालय क्षेत्र में 64.5 मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई है। यह जानकारी भारतीय मौसम विभाग के अगरतला केंद्र से मिली है। मौसम विभाग के अनुसार बांग्लादेश के ऊपर बने इस चक्रवाती परिसंचरण के प्रभाव से अगले 24 घंटे में राज्य के धलाई, गोमती और दक्षिण जिलों के माध्यम से भारी वर्षा की संभावना है। इस जिलों के लिए आईएमडी अगरतला ने पीले अलर्ट जारी किए हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, फैक्ट फाइंडर।